नमस्कार, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल फार्माजोन में। आज हम जानेंगे कफ ड्रिल के बारे में। कफ ड्रिल डॉक्टर के पर्चे द्वारा मिलने वाली दवा है जो सिरप के रूप में, टेबलेट के रूप में सभी मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध है। यह दवाई खास तौर पर खांसी, एलर्जी, गले में खराश, नाक से पानी गिरना, गले में खुजली, यह सारी समस्याओं का समाधान करता है। बड़ों को यह दिन में 3 बार खाना खाने के बाद लेना है। बच्चों को 5 से 12 साल के बच्चों को 5 ml दिन में 3 बार। इसके साइड इफ़ेक्ट ओवरडोज, नींद, थकान होते हैं। धन्यवाद।